एक दिन बटुक देखता है कि कुछ बच्चे आपस में ऊंची आवाज में बात कर रहे हैं। वे कृपया और धन्यवाद जैसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं कर रहे थे। बटुक प्यार से उन्हें पास बुलाता है और समझाता है कि विनम्र भाषा दिल जीत लेती है। वह दिखाता है कि मीठे शब्द बोलने से झगड़े कम होते हैं। बच्चे उसकी बात मानकर धीरे और सम्मान से बात करने लगते हैं। अब वे मदद मांगते समय कृपया कहते हैं और मदद मिलने पर धन्यवाद कहते हैं। उनके रिश्ते बेहतर हो जाते हैं। घर और खेल का माहौल भी खुशहाल बन जाता है। बटुक मुस्कुराता है और उनकी अच्छी आदत की सराहना करता है। नैतिक, विनम्रता से बोली गई बात हर दिल को छू लेती है।